दिसंबर 2012 में हुए निर्भया कांड को पिछले महीने 7 साल हो गए हैं। इस केस के 4 मुख्य आरोपियों को 22 जनवरी 2020 के दिन फांसी की सज़ा दी जानी थी। इस तारीख को बढ़ा करके अब 1 फरवरी 2020 कर दिया गया है। जनता में इस बात को लेकर आक्रोश बना हुआ है और लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। तो इसी मुद्दे पर आज आपसे चर्चा करने आया हूँ मैं, केशव कोठारी, शिक्षा न्यूज़ की तरफ से। 16 दिसंबर 2012 की रात हुए इस कांड ने पूरे देश को हिला करके रख दिया था। सभी लोगों के अंदर इतना गुस्सा था, इतना ज़्यादा आक्रोश था कि ये 6 आरोपी पकड़े जाने चाहिए जल्द से जल्द और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। दिल्ली पुलिस ने इस काम को बखूबी रूप से किया और 7 दिन में ही सारे आरोपियों को पकड़ लिया। दुख की बात यह थी कि 29 दिसंबर को इस केस का शिकार हुई निर्भया जी की मृत्यु हो गई थी। निर्भया जी के बाद में उनकी इंसाफ की लड़ाई उनके माता पिता ने लड़ी 7 साल तक कोर्ट में, और आखिरी में वो निर्भया जी को इंसाफ दिलाकर ही माने उनके चारों गुनहगारों को मौत की सज़ा मुकर्रर करी है सुप्रीम कोर्ट ने। लेकिन अभी भी इन चारों गुनहगारों की फांसी नहीं हुई है और अभी एक बार और उसे आगे बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा इन 7 साल के दौरान भी कई बार ढील पोल देखने को मिली है कोर्ट की कार्रवाई में, कानून की कार्रवाई में, जेल की कार्रवाई में, सरकार की कार्रवाई में। निर्भया जी की मौत के बाद में इस केस को फास्ट ट्रैक मोड में डाल दिया गया। 17 जनवरी 2013 के दिन एक फास्ट ट्रैक कोर्ट का निर्माण हुआ जहां पर इस केस की कार्रवाई चली। कार्रवाई के दौरान मालूम पड़ा कि एक बंदा जुवेनाइल है तो उसे जुवेनाइल कोर्ट के थ्रू जुवेनाइल रिफॉर्म होम भेजा गया गिल्टी प्रूफ होने के बाद में। राम सिंह नाम का एक बंदा था जिसने खुद ही जेल में सुसाइड कर लिया था, तो उसकी तो वहीं मृत्यु हो गई। इसके बाद में 4 लोग और बचे थे, उनकी कार्रवाई चल रही थी और 17 जनवरी को बनी इस कोर्ट ने अपना डिसीजन तकरीबन 9 महीने बाद 13 सितंबर 2013 को दिया। तो सबसे पहला सवाल तो यही उठता है कि एक फास्ट ट्रैक कोर्ट होने के बाद में भी तकरीबन 8 से 9 महीने का समय क्यों लग गया एक डिसीजन देने में। इसके बाद में इस केस को हाई कोर्ट में शिफ्ट किया गया। 23 सितंबर 2013 को ये केस हाई कोर्ट में गया और 13 मार्च 2014 के दिन हाई कोर्ट ने अपना डिसीजन सुना दिया था कि ये चारों गुनहगार हैं और इनको डेथ सेंटेंस कंटिन्यू करना है। फिर ये केस जो है 15 मार्च 2014 के दिन ही सुप्रीम कोर्ट में शिफ्ट कर दिया गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपना डिसीजन दिया मई 2017 में, तकरीबन 4 साल बाद। तो अगला सवाल ये उठता है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस केस की इतनी सेंसिटिविटी, इतनी ब्रूटैलिटी को पता होते हुए भी इतना टाइम क्यों लगाया इसका डिसीजन सुनाने में। मई 2017 में जब सुप्रीम कोर्ट ने इन चारों को मौत की सज़ा सुनाई, उसके बाद में जेल प्रशासन की जिम्मेदारी बनती थी कि इन चारों को नोटिस दे कि आप अपने रिव्यू पिटीशंस, अपनी प्लीज़ जो है वो फाइल करें, लेकिन जेल प्रशासन ने ऐसा कुछ नहीं किया। इसके बाद में जेल प्रशासन की इस चीज़ को करने में नाकामी के बाद में दिल्ली गवर्नमेंट के पास में पावर थी कि वो जेल प्रशासन को फोर्स कर सके कि आप लोग ऐसा करो, लेकिन जेल प्रशासन ने भी ऐसा नहीं किया और दिल्ली गवर्नमेंट ने उनको करने के लिए फोर्स भी नहीं किया। तो इन दोनों के ऊपर सवाल उठता है कि इन दोनों ने अपनी जिम्मेदारियों का ठीक से क्यों नहीं पालन किया। मई 2017 के बाद में तकरीबन 2 साल तक ना कोई प्ली फाइल हुई, ना कोई पिटीशन फाइल हुआ, ना कोई कार्रवाई हुई, कोई डेथ वारंट भी इशू नहीं हुआ इन चारों के खिलाफ। उसके बाद में फरवरी 2019 में आशा देवी, जो कि निर्भया की मां है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में प्ली दायर करी कि उनके बेटी के गुनहगारों के खिलाफ डेथ वारंट इशू हो। उसके बाद में उन जेल में कैदियों को नोटिस दिए गए कि वो अपनी प्लीज, अपने पिटीशंस फाइल करें। उन लोगों ने अपनी पिटीशंस फाइल करी। सुप्रीम कोर्ट ने उन सब चीज़ों को रिव्यू करा और दिसंबर 2019 में उन्हें फाइनली आखिरी बार क्रिमिनल घोषित कर दिया गया और बोल दिया गया कि अब इनको फांसी की सज़ा ही होनी है। इसके बाद में दिल्ली गवर्नमेंट ने दिल्ली कोर्ट के अंदर उनके डेथ वारंट के लिए अप्लाई किया और फिर 7 जनवरी 2020 को उनका डेथ वारंट आया कि 22 जनवरी 2020 को इन चारों को एक साथ सुबह 6 बजे तिहाड़ जेल में फांसी दी जाएगी। इस केस में 4 मुख्य गुनहगार हैं। पहला मुकेश, फिर पवन, फिर अक्षय और विनय। इनमें से जो पवन है उसने फिर एक प्ली दायर करी सुप्रीम कोर्ट में कि जब 2012 में ये कांड हुआ तब वो जुवेनाइल था। इस प्ली को वापस सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया। इसके बाद में इन चारों गुनहगारों के पास बचने के लिए सिर्फ मौत से 2 रास्ते थे, एक क्यूरेटिव पिटीशन और दूसरा मर्सी पिटीशन। क्यूरेटिव पिटीशन क्या होता है? क्यूरेटिव पिटीशन बहुत रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में ही दिया जाता है। जैसे डेथ सेंटेंसिंग भी इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सिर्फ रेयरेस्ट ऑफ रेयर केसेस में ही दी जानी चाहिए, वैसे क्यूरेटिव पिटीशन भी सिर्फ कुछ रेयर केसेस में ही दिया जाता है। इस पिटीशन के अंदर आपको कोर्ट के सामने कुछ ऐसे पॉइंट्स, कुछ ऐसे एविडेंसेस, कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन प्रेजेंट करनी होती है जो आज से पहले आपने कभी भी इस केस की कार्रवाई के दौरान नहीं करी है। उसके बाद में भी इस चीज़ के चांस काफ़ी कम होते हैं कि आपकी सज़ा या कम कर दी जाएगी या बदल दी जाएगी या आप गुनहगार प्रूफ नहीं होंगे।
क्यूरेटिव पिटिशन के बाद में आती है मर्सी पिटिशन। इसके अंदर जो गुनहगार होता है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से रिक्वेस्ट करता है कि वो उस पर दया करें, मर्सी करें और उसकी सज़ा को कम करें या बदलें, या तो उसके डेथ सेंटेंस को लाइफ इम्प्रिजनमेंट में कन्वर्ट करें। इन 4 में से 2 आरोपी यानी कि मुकेश और विनय ने अपने क्यूरेटिव पिटिशन को सुप्रीम कोर्ट में फाइल किया था, जो कि खारिज कर दी गई है। इसके बाद में मुकेश ने अपने मर्सी पिटिशन के लिए अप्लाई किया था, वो भी 16 जनवरी को प्रेसिडेंट ने रिजेक्ट कर दिया हाथों हाथ ही। अब मुकेश के अलावा जो 3 आरोपी हैं इनके पास में मर्सी पिटीशन, और बचे हुए जो 2 आरोपी हैं अक्षय और पवन, इनके पास में क्यूरेटिव पिटीशन का ऑप्शन अभी भी जिंदा है। इसमें जानने वाली बात यह है कि जब प्रेसिडेंट आपका मर्सी पिटीशन रिजेक्ट करते हैं तो उसके 14 दिन तक आपको फांसी नहीं हो सकती। यही कारण है कि 16 जनवरी को जब मुकेश का मर्सी पिटीशन रिजेक्ट हुआ बाय प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तो उसे 14 दिन तक फांसी नहीं हो सकती थी। इसीलिए 22 जनवरी की डेट को शिफ्ट करके 1 फरवरी 2020 किया गया। इसके अलावा जानने वाली बात एक ये भी है कि इंडियन लॉ के हिसाब से जब किसी एक केस के अंदर एक से ज़्यादा गुनहगारों को डेथ सेंटेंस अलॉट होता है तो उन सभी लोगों को एक साथ एक ही समय पे एक ही जगह पे फांसी दी जानी है। यही कारण है कि निर्भया कांड में इन्वॉल्व इन 4 मुजरिमों को भी एक साथ एक ही समय एक ही जगह पर फांसी दी जाएगी। इन 4 लोगों में से अभी सिर्फ एक मुकेश ने ही अपनी मर्सी पिटीशन का ऑप्शन यूज़ किया है। 3 लोगों के पास में अभी भी अपने मर्सी पिटीशन के ऑप्शन को यूज़ करने का चांस बाकी है। और इसी तरीके से अगर देखें तो 14 दिन और 14 दिन करके इन सभी की फांसी 42 दिन तक और टल सकती है। अब सवाल ये उठता है कि इन जैसे गुनहगारों के लिए क्या हमको ऐसे ऑप्शंस खुले रखने चाहिए? क्यूरेटिव पिटीशन, मर्सी पिटीशन, सुप्रीम कोर्ट में प्ली, रिजेक्शन के बाद में 14 दिन तक का फांसी के लिए वेट करना और सबको अलग अलग एक एक करके फांसी देना। क्या सही में इन लोगों ने ऐसा काम भी किया है कि हम लोग इन लोगों के ऊपर इतनी दया खाएं और कॉन्स्टिट्यूशन में से हम इनको इतने लूप होल्स निकाल करके इनके हाथ में दें? इसके बाद में भी देश के कुछ ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट का निर्भया जी की मां से ये कहना है कि जैसे सोनिया गांधी जी ने अपने पति के गुनहगारों को माफ़ कर दिया था, वैसे ही आप भी अपने बेटी के गुनहगारों को माफ़ कर दीजिए। तो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट वालों से ये सवाल करना चाहिए कि क्या जिनकी ये वकालत कर रहे हैं वो चारों ह्यूमंस है भी? क्योंकि जैसा उन्होंने एक्ट किया है वो तो ह्यूमनली एक्ट लगता नहीं है। वो जितना इनह्यूमन है इतना तो कुछ भी इनह्यूमन कभी नहीं हुआ इस देश में। देश की सुप्रीम कोर्ट में कुल 60,000 केसेस पेंडिंग है। सभी 25 हाईकोर्ट में मिला करके टोटल 43 लाख केसेस पेंडिंग है। और देश की सभी छोटी बड़ी कोर्ट को अगर मिला करके देखें तो 3 करोड़ से ज़्यादा केसेस इस देश में पेंडिंग चल रहे हैं। एक रिपोर्ट के हिसाब से मालूम पड़ा है कि सन 2017 में इंडिया के अंदर 39,000 से भी ज़्यादा रेप केसेस रजिस्टर हुए हैं। और एक रिपोर्ट ये भी बताती है कि देश भर में होने वाले रेप्स में से 71% रेप की रिपोर्टिंग ही नहीं होती है। अगर रिवर्स कैलकुलेशन करके देखेंगे तो पता चलता है कि ईयर 2017 में 1,35,000 से भी ज़्यादा रेप्स हुए हैं और रेप्स की संख्या हर साल बढ़ती जा रही है। तो हम ऐसा मान सकते हैं कि ईयर 2019 में शायद 1.5 लाख से भी ज़्यादा रेप हुए होंगे और उसके 50% रेप्स भी रिपोर्ट नहीं हुए होंगे। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि इन रेपिस्ट के घर पर भी न्यूज़ चैनल्स चलते हैं जिन पर यह न्यूज़ आती है कि आज ये रेपिस्ट छूट गया, आज इस रेपिस्ट की सज़ा कम कर दी गई, आज इस रेपिस्ट के खिलाफ सबूत नहीं मिले तो कोर्ट ने तारीख आगे बढ़ा दी। इनको पता है कि कोर्ट जो है वो इनके खिलाफ इतने स्ट्रिक्ट एक्शंस ले ही नहीं रही है, इसीलिए इनका डर ही नहीं है कानून से, सरकार से और कोर्ट से। और यही कारण है कि ये दिन पे दिन वुमेन के अगेंस्ट क्राइम देश में बढ़ते जा रहे हैं। एक सवाल सरकार से भी बनता है कि जब देश में आए दिन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हो रहे हैं, संविधान में संशोधन आ रहे हैं ताकि देश प्रगति कर सके, तो फिर आज विमेन सिक्योरिटी के लिए, हमारी बहन बेटियों की सिक्योरिटी के लिए कोई संशोधन क्यों नहीं है? क्यों हम इस लॉ को, इस कानून को और स्ट्रिक्ट नहीं बना रहे हैं रेपिस्ट के लिए? एक सवाल देश की जनता से भी है कि क्यों आज वो सुप्रीम कोर्ट, लॉ, कॉन्स्टिट्यूशन और गवर्नमेंट के ऊपर उंगली उठा रही है कि निर्भया जी के केस में अभी तक डिसीजन नहीं आया। क्योंकि जब हैदराबाद में प्रियंका रेड्डी जी के बलात्कारी और उनके हत्यारों को पुलिस ने 10 दिन में गोली मारकर ख़त्म कर दिया था, तब उन पुलिस वालों पर सवाल हुआ था कि क्या कानून नहीं है, क्या संविधान नहीं है, क्या सुप्रीम कोर्ट नहीं है? तो फिर आज वापस सुप्रीम कोर्ट, लॉ और संविधान के ऊपर सवाल क्यों? सन 2000 से आज तक भारत देश में इन 20 सालों के दौरान केवल 4 लोगों को फांसी की सज़ा हुई है, जिनमें से 3 आतंकवादी थे और 1 ही बलात्कारी इंसान था। बाकी बलात्कारी लोग या तो सड़कों पर घूम रहे हैं या फिर जेल में अपनी सज़ा मिलने का इंतज़ार कर रहे हैं। और हमारे जुडिशल सिस्टम में लूप होल्स होने के कारण सरकार को इन बलात्कारियों को जेल में पालना पड़ता है। तो एक सवाल जनता का बनता है सरकार से कि क्या जनता इसीलिए टैक्सेस भरती है कि सरकार इन दरिंदों को जेल में पाल सके? With all due respect to the Honorable Supreme Court of India, the law of India, the Constitution of India and the Government of India, हम किसी की भी इंसल्ट नहीं करना चाहते हैं। हम तो बस एक डेमोक्रेटिक कंट्री में हमारे कुछ सवाल हैं जिनका जवाब चाहते हैं।